नमस्कार दोस्तों, स्पोर्ट्स वर्ल्ड से एक जबरदस्त खबर। इंडिया के धनुष श्रीकांत ने डेफलिम्पिक्स 2025 में मेंस एयर राइफल गोल्ड जीत लिया और साथ ही बनाया एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड। धनुष ने शूट किया 252.2 और अपने ही देश के शूटर मोहम्मद वानिया को पीछे छोड़ दिया, जिन्होंने 250.1 स्कोर करके सिल्वर मेडल अपने नाम किया। इंडिया के लिए डबल पोडियम फिनिश, क्या कमाल का पल है। देश का तिरंगा एक बार फिर गर्व से लहराया। ऐसी ही अपडेट के लिए सबल्स डिजिटल स्पोर्ट्स को फॉलो करें।